बर्तमान बड़ खबर पाणीपाग को नहीं बड़ सूचना नुआ अपडेट तेज राज्य शीत कमिबा प्रक्रिया आरंभ पश्चिमा झड़ प्रभाव राज्य में विभिन्न जिले में तापमात्रा वृद्धि पाइबा सहित किसी जिले में वर्षा होने संभावना तेज जाना डिटेल्स इनफर्मेशन पाणीपाग को नहीं ता पूर्व वीडियो को लाइक करूँ जदि पार्टी आपंकर सांग साथी मानक भिडटी को सेयार करनी जदि फ्रेंड्स आपण मैंने आमर चैनल नुआ ही भिड देखुं पूर्व कभी भी सब्सक्राइब करना तेज निहाती चैनल को सब्सक्राइब करने सहित पाखे आसुवा बेल आइकन को बजाय रखता तेज राज्य धीरे धीरे शीत कमिबा प्रक्रिया आरंभ हो जाए सब अंचल रातिर पारद पाखापाखि 1 ରୁ 1.5 डिग्री पर्यंत वृद्धि पाइलानी आसंता 2 दिन में राज्यर रातिर तापमात्रा पाखापाखि 2 ରୁ 3 डिग्री पर्यंत वृद्धि पाइब फल शीत आहरी कमिजिव तेज शीत कमिबा प्रक्रिया आरंभ हो जाइथिले भी राज्यवासी एवं शीतरे थरुछन्ते पहाड़िया अंचल मानक मध्य राज्यर सर्वनिम्न तापमात्रा जहाँकि जी उदयगिरी ठारे 3.2 डिग्री रेकर्ड होइछे सेहिभଳି सिमिलीगुड़ा में 5.7 डिग्री फुलबाणी में 6.8 डिग्री राउरकेला में 7.5 डिग्री झारसुगुड़ा में 8.4 डिग्री किरै में 8.5 डिग्री नवरंगपुर में 9 डिग्री और भवानीपाटना में 9.5 डिग्री लेखाएं रातिर तापमात्रा रेकर्ड होइछे एथिसहित दैत्यनगरी कटक और भुवनेश्वर रातिर तापमात्रा 1 डिग्री उपर बढ़ी यथाक्रमे 11.4 डिग्री और 11.6 डिग्री रेकर्ड होइछे तेज आगामी दिन में शीत आहरी कमिब बोली आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र पक्षर कहुई पाणीपाग विशेषज्ञ सुरेन्द्रनाथ पशुपालक कहते सारा राज्य में शीत कमिले भी जारी रहिबो शीत लहरी लेउठिबा ही पाग मुख्यतः सुखिला और खराटिया रही पारे किंतु पश्चिम झड़ प्रभाव में राज्यर विभिन्न जिले में वर्षा होईपारे आज ओडिशा संलग्न बंगोपसागर एक गुरुचा बलय सृष्टि होता राज्य को उत्तर पश्चिमा पवन सीधा रही भुवनेश्वर समेत उपकूल और संलग्न अंचल में उत्तर पूर्व पवन बहबार संभावना रही तेज तापमात्रा वृद्धि पाइबा सहित शीत कमिब सेहीपरि आगामी 5 दिन अर्थात 24 तारिख पर्यंत राज्यर किसी अंचल में हालकालू मध्यम धरणर कुहुड़ी देखा पारे बोली आकलन कर तेज भोर समय शीत लहरी जारी रही दिन सारा बसंत ऋतुर पवन निरा अनुभूत होपटे केन्दुझर में तापमात्रा 13.4 डिग्री बालेश्वर में 15 डिग्री पारादीप में 15 डिग्री चांदवाल में 15.2 डिग्री गोपालपुर में 16.8 डिग्री और पुरी में 17.4 डिग्री तापमात्रा रेकर्ड कर तेज आज रात शीत कमिब पश्चिमा झड़ प्रभाव में राज्यर विभिन्न स्थान में रातिर तापमात्रा 2 ରୁ 4 डिग्री सेल्सियस बढ़ीज एथि पारद उपरमा हेब बोली पाणीपाग विभाग आकलन कर तेज आज रातिर उपकूल ओडिशार अधिकांश स्थान में रातिर तापमात्रा 10 ରୁ 11 डिग्री ऊपर रही पारे पुरी गोपालपुर भद्रक में 13 ରୁ 14 डिग्री रही बोली पाणीपाग विभाग पूर्वानुमान करेছে तेज पूरा राज्य में पारद आसंता 24 तारिख जाए पूरा ओडिशा रे पारद उपरमा होइब अधिकांश स्थान में रातिर तापमात्रा 12 ରୁ 15 डिग्री रही पारे बोली पाणीपाग विभाग पक्षर कहुई